अगर खांसी जुकाम की वजह से फेफड़ों में कफ या बलगम जम गया है और वो ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है, तो इसमें आप तेज पत्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपको काफ़ी फायदा पहुंचाएगा। आप 3 से 4 पत्ते तेज पत्ते के 1 गिलास पानी में उबाल लीजिए और जब वो पानी आधा रह जाए तो उसको खाली पेट पी लीजिए और दिन में 1 बार वो इस्तेमाल कर लीजिए। ये काफ़ी लाभदायक है आपके शरीर से, आपके फेफड़ों से कफ और बलगम को हटाने के लिए। साथ ही साथ ये खांसी और जुकाम के दौरान जो सिर में दर्द होता है उसमें भी आपको फायदा पहुंचाएगा।